and omega, which is a subset of Rn, is called the constant set or feasible set. So today we will learn how to solve unconstant optimization problem. If omega equals to Rn, then the optimization problem is called unconstant optimization problem. So this is the unconstant optimization problem if omega becomes Rn. And we have some problem like this constant optimization problem. If omega is a subset of Rn, in this optimization problem, minimize f of x subject to x in omega, where x is bounded to satisfy some conditions, then such problem is called constant optimization problem. Now we have some idea about the local minimizer or global minimizer, because our objective in optimization is to minimize the function. So we must have some idea about the local minimizer and global minimizer. So here function f, which is in omega, which is a subset of Rn to R, a point x star in omega is a local minimizer of f over omega if there exists epsilon greater than 0 such that f of x star less than equals to f of x for all x in omega excluding x star, and norm of x minus x star should be less than epsilon as well. So this is the proper definition of local minimizer. And global minimizer, if we exclude this norm of x minus x star in omega, then the point x star is called the global minimizer of the objective function f. So this is the graphical representation of strict local minimizer, global minimizer, or local minimizer. Strict local minimizer, if this f of x star is less than f of x, then it will be the strict local minimizer. Similarly, we can create the definition of local maximizer or global maximizer also. And suppose this is a function, this is an objective function of two variable, and this is a quadratic function. 5x1 plus 8x2 plus x1 x2 minus x1 square minus 2x2 square. Our intention is to find the gradient and Hessian of f. So in theory part already you know how to find the gradient of the function and Hessian of the function. Here answer is also given. In MATLAB we will learn how to compute gradient of this function and Hessian of this function. So see, this is the MATLAB code. This is the MATLAB code to represent the our objective function on MATLAB platform, and we have created a function, and the name of the function is func underscore mult var. Or we are passing one argument, that is x. And this is the way to write the objective function in MATLAB. Fx equals to 100 star x2 minus x1 square, then whole square plus 1 minus x1 whole square. So this is the representation in MATLAB to represent the objective function. Suppose this is our objective function,
and I want to find the gradient and Hessian of this function. So we have to write the code of gradient of function. We have already code of gradient and Hessian of the function. We need to wait for a few minutes because my MATLAB software is slow here. Okay. Okay, it will take time to open the function grad underscore back. नहीं, लेकिन अब हमको ऐसे के लिए बोलना पड़ेगा, तिवारी से कई बार बोला। अरे जाने, तिवारी बच्ची के बस का नहीं है। Okay, so this is the MATLAB function, that is grad underscore back, and we are passing three argument x comma del x comma n underscore of underscore var, that is number of variable used in the objective function. So we just this is a very easy code to find the gradient of the function. We have to run this MATLAB code. And it is taking some time. So just I copied and it is pasted here. So our function is of two variable. So x is a variable and in x is a vector actually. So just we put the element for this vector, suppose 1, 2. Okay, then just do the copy here. So we just got the value of x, and del x is a minimum value. Suppose we are taking 10 to the power minus 5. Okay, number of variables are 2 here. So just put 2 here. Okay, just press enter button. So see, this is the gradient of the function. Minus 400 is the first element and 200 is the second element. So in this way we can get the gradient of the function. Suppose we write derive transpose, so it will be in column form. Okay, you got it? Samajh mein hai aapko?
समझ में आया आपको? यस सर, कोड शेयर कर दीजिए। आई विल शेयर, ओके। देन आफ्टर वी विल फाइंड द हेसियन ऑफ द फंक्शन। सो दिस इज द कोड फॉर फाइंडिंग द हेसियन ऑफ द फंक्शन। जस्ट वी रन दिस फंक्शन। Are you using MATLAB at this time? Yeah, we are. Yes, sir. Okay, so I am sharing this code and you can do the work simultaneously with me. So we know the value of x here. We know the value. Okay, del x. The value of del x we should write 10 to the power minus 5. And number of variables are 2 here. So just put 2. Okay, so this is the Hessian of the function and I'm sharing the code also. This is the compute gradient vector and we have used central difference method for this. And for finding the Hessian of the function, I'm sending. We apply. ये पूरा कोड मैं यहाँ फिर से कर देता हूँ। ये पूरा कोड आ गया। तो बोथ द कोड्स हैव बीन सेंट फ्रॉम हियर। नाउ आई एम मूविंग अहेड। ये एक सिंपल फंक्शन है, इसको भी आप यूज करके देख सकते हैं। इसका ग्रेडियंट और हेसियन जो है मैटलैब कोड से आराम से निकल जाएगा। So you must have idea about the feasible direction also. I'm not going through all these things. Okay, gradient method और इसको हम लोग बोलते हैं स्टीपेस्ट डिसेंट मेथड भी बोलते हैं। द स्टीपेस्ट डिसेंट मेथड वाज डेवलप्ड इन 1847 बाय कॉची एंड इट इज द वन फंडामेंटल मेथड एंड बेस्ड ऑन दिस मेथड ऑल एडवांस्ड लेवल ऑफ ऑप्टिमाइजेशन मेथड हैव बीन डेवलप्ड। Once you understand this steepest descent method, then you can develop your own optimization algorithm to minimize the function. So sometimes it is called gradient method or gradient descent method or steepest descent method. It's one of the oldest and well-known search technique for minimizing multivariable unconstrained optimization problems. This method has played an important role in the development of advanced optimization algorithms. यदि आप इस एल्गोरिदम को समझ गए तो और जितने सारे एल्गोरिदम आप आगे आएंगे सब इसी के ऊपर है, वो भी आसानी से आप समझ जाएंगे। It is a first order derivative iterative optimization algorithm whose convergence is linear for the case of quadratic functions. If you take steps in the direction of negative gradient of the function at the given current point to find a local minimum point, then this procedure is called the gradient descent method. मतलब जो search direction जो हमारा रहेगा, यदि उसका value जो लेंगे negative of gradient
ऑफ द फंक्शन, नेगेटिव ऑफ ग्रेडियंट ऑफ द फंक्शन होगा तो उस मेथड को बोलेंगे ग्रेडियंट डिसेंट मेथड। ऑन द अदर हैंड इफ यू टेक स्टेप्स इन द डायरेक्शन ऑफ द पॉजिटिव ग्रेडियंट टू द करंट पॉइंट टू फाइंड अ लोकल मैक्सिमा पॉइंट देन सच प्रोसीजर इज कॉल्ड द ग्रेडियंट एसेंट मेथड। सो वी आर नॉट गोइंग टू यूज दिस मेथड ग्रेडियंट एसेंट, वी आर गोइंग टू टेक ग्रेडियंट डिसेंट मेथड इन आवर इन माई लेक्चर। The performance of the steepest descent method depends on the initial choice of the point. मतलब इसमें क्या होता है कि कोई भी optimization जो algorithm है उसको लिखने के बाद जब उसको MATLAB में run करेंगे तो पहला initial point हमें choose करना पड़ेगा। तो वो जो choose करते हैं वो by guess ही choose करते हैं, या तो हमें पता रहे कि optimal solution उसका क्या है तो उसके सामने का कोई point choose कर ले, और यदि ऑप्टिमल सॉल्यूशन हमें नहीं पता है, वी डोंट नो द ऑप्टिमल सॉल्यूशन ऑफ आवर ऑब्जेक्टिव फंक्शन, सो वी हैव टू चूज आवर इनिशियल पॉइंट बेस्ड ऑन आवर गैस। कोई भी एक पॉइंट गैस करेंगे और वी विल चेक वेदर इट इज गिविंग द ऑप्टिमल सॉल्यूशन और नॉट। सो दिस इज द सम मेथड टू सॉल्व द ऑप्टिमाइजेशन मेथड। Note that the negative direction is a good direction for finding the minimizers of non-linear function. So, I am showing the algorithm for this. So, see, this is the steepest descent algorithm. Okay, we choose x0, which should be in Rn. पहला कोई भी x0 लेंगे और एक एप्सिलन लेंगे। एप्सिलन इज द टॉलरेंस वैल्यू, स्टॉपिंग क्राइटेरिया जो कंडीशन लेंगे, जैसे कि 10^-5 लिए, 10^-6 लिए, 10^-7, जो भी वैल्यू आप लेना चाहेंगे, विच शुड बी क्लोज टू जीरो। जो आपने फर्स्ट ऑर्डर नेसेसरी कंडीशन आप पढ़े हैं, सेकेंड ऑर्डर नेसेसरी कंडीशन आपने पढ़ा होगा, उसी के आधार पर ये स्टीपेस्ट डिसेंट एल्गोरिदम यहाँ पर दिखाया जा रहा है। और पहला इटरेशन k इक्वल्स टू जीरो लेंगे, फॉर k टू मैक्स इटार। मैक्स इटार का मतलब है मैक्सिमम नंबर ऑफ इटरेशन टू परफॉर्म। हमारा जो एल्गोरिदम है कितने टाइम्स ये इटरेट करेगा, वो एक तो मतलब बड़ा सा वैल्यू ले लेंगे, 3000 या 100 या 200, जो भी वैल्यू लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ जो लिखे हैं जी के, जी मतलब है ग्रेडियंट, ठीक है, ग्रेड एफ ऑफ एक्स के मतलब जो करंट वैल्यू आपका, जैसे के का वैल्यू यहाँ क्या है, जीरो है, तो यहाँ हो जाएगा एक्स जीरो। तो उस फंक्शन में एक्स जीरो का वैल्यू जब रखेंगे और उसका जब ग्रेडियंट निकालेंगे, तो उसका डेरिवेटिव, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे, तो वो जो है ग्रेडियंट हो जाएगा, दैट विल बी स्टोर्ड इन जी के। और ये जो डी के है आपका, इसको बोलते हैं डिसेंट डायरेक्शन। ओके, सो डिसेंट डायरेक्शन मैंने स्टीपेस्ट डिसेंट में क्या बोला था, माइनस जी के, दैट इज ग्रेडियंट डिसेंट। ये ग्रेडियंट डिसेंट मेथड से हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, तो नेगेटिव इसलिए ले रहे हैं। फिर जो अल्फा के का वैल्यू हम निकालेंगे, वो उसका फॉर्मूला ये होता है, आर्ग मीन अल्फा ग्रेटर देन इक्वल्स टू जीरो एफ ऑफ एक्स के माइनस अल्फा ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स के। एंड यूज गोल्डन लाइन। गोल्डन लाइन एक तरह का मतलब गोल्डन सेक्शन मेथड है। आपने गोल्डन सेक्शन मेथड पढ़ा है? गोल्डन सेक्शन मेथड पढ़ा आपने? हाँ, तो वो गोल्डन सेक्शन मेथड से हम अल्फा के का वैल्यू निकालेंगे। और जब आपका फंक्शन क्वाड्रेटिक रहेगा, तो यहाँ मैंने लिखा है इक्वेशन 6.23 इक्वेशन से भी हम अल्फा के का वैल्यू निकाल सकते हैं। फिर अपडेट करेंगे, न्यू पॉइंट हमें जनरेट करना है। सो न्यू पॉइंट जनरेट करने के लिए हम क्या लिख रहे हैं, एक्स के प्लस वन इक्वल्स टू एक्स के प्लस अल्फा के डी के। सो यर डी के इज द डिसेंट डायरेक्शन, अल्फा के इज द स्टेप लेंथ, कितने स्टेप लेंथ से वो मूव करेंगे नेक्स्ट पॉइंट के लिए, और उसको जो प्रीवियस का जो पॉइंट है उस पॉइंट के साथ ऐड करके हम क्या निकालेंगे, नेक्स्ट पॉइंट जनरेट होगा। सो यहाँ स्टॉपिंग कंडीशन दिया गया है, नॉर्म ऑफ ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स के प्लस वन इज लेस देन एप्सिलॉन, ये कंडीशन दे दिए हैं। यदि ये कंडीशन सेटिस्फाई करेगा तो हमारा जो
कन्वर्ज कर जाएगा सॉल्यूशन और वी गेट एक्स स्टार एंड एफ ऑफ एक्स स्टार. सो आई विल शो यू वन प्रॉब्लम दैट कैन बी सॉल्व बाय हैंड और उसके बाद उस प्रॉब्लम को या उस तरह के प्रॉब्लम को हम लैब मैटलैब में देखेंगे कैसे सॉल्व करते हैं. देखिए यहाँ पे जो एक वैल्यू निकाला गया है अल्फा के इक्वल्स टू जी के ट्रांसपोज डी के अपॉन जी के ट्रांसपोज क्यू डी के. आपने ये वैल्यू निकाले हैं अपने थ्योरी में? हैव यू कंप्यूटेड दिस अल्फा के वैल्यू? ये वैल्यू आप निकाले हैं अपने थ्योरी में? तो ये अल्फा के का वैल्यू है. सो सी दिस इज द प्रॉब्लम. मिनिमाइज एफ ऑफ एक्स वन कॉमा एक्स टू इक्वल्स टू एक्स वन स्क्वायर प्लस एक्स टू स्क्वायर प्लस टू एक्स टू प्लस फोर. सो वी हैव टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम विद द हेल्प ऑफ स्टीपेस्ट डिसेंट मेथड विथ एन इनिशियल पॉइंट x0 equals to 2, 1. Okay, so this is the process to solve this function with the help of steepest descent method. First we need to compute gradient of this function. So is tarah se gradient nikalenge, ye ho jayega 2x1 aur dusra element hai 2x2 plus 2. Fir iska hessian nikalenge, hessian is represented with capital Q aur ye jo hoga 2 0 0 2, positive definite hai. और हम लोग का इनिशियल पॉइंट है x0 से रिप्रेजेंट किए हैं 2, 1. ओके, सो ये g0 है. g0 का मतलब हो रहा है ये जो ग्रेड f है इसमें x x0 का वैल्यू जब रखेंगे मतलब x1 और x2 का वैल्यू 2 और 1 जब रखेंगे तो g0 आपका 4, 4 आ गया. फिर उसका ट्रांसपोज यहाँ ले लिए, g0 ट्रांसपोज इक्वल्स टू 4, 4 इस तरह से रो में आ गया. नाउ वी हैव टू कैलकुलेट द निकालेंगे g0. तो g0 का जो वैल्यू अभी हमने निकाला है में और बिना ट्रांसपोज में भी वैल्यू हम जानते हैं वो यहाँ लिख दिए. उसी तरह से g0 ट्रांसपोज का वैल्यू यहाँ लिखे और q का वैल्यू हमने यहाँ लिखा, g0 का वैल्यू यहाँ लिखा. अब ये सारे चीज को कंप्यूट करेंगे सो वी गेट 1/2. अब हमने नेक्स्ट पॉइंट पे जाना है. नेक्स्ट पॉइंट ना जाने के लिए हम लोग का फॉर्मूला है x1 इक्वल्स टू x0 माइनस अल्फा 0 g0. तो x0 का वैल्यू क्या है? 2, 1 है. इनिशियल पॉइंट हमारा क्या था? 2, 1 था. देखिए 2, 1 इनिशियल पॉइंट ही है आपका 2, 1. तो वही लिखे 2, 1 माइनस अल्फा 0. द वैल्यू ऑफ अल्फा 0 इज हाफ, वी जस्ट पुट हाफ एंड द वैल्यू ऑफ g0 इज 4, 4. So we have written after computing this we get gradient 0, 0 और इसका norm करेंगे तो 0 आ जाएगा. तो जब हमारा gradient जब 1, ये हमारा minimum value है. Okay, ये graphical representation.
फर्स्ट टाइम ऑब्जेक्टिव फंक्शन. सपोज दिस इज ऑब्जेक्टिव फंक्शन और यू कैन टेक द ऑब्जेक्टिव फंक्शन दिस वन ऑल्सो. ये भी ऑब्जेक्टिव फंक्शन ले सकते हैं, वो भी वही आंसर देगा. ओके दिस इज अ रोजेनब्रॉक फंक्शन, वेरी पॉपुलर फंक्शन है. और ये फंक्शन जो है उसी फोल्डर में रखे हैं जिसमें कि हमने स्टीपेस्ट डिसेंट फंक्शन रखा है. उस फंक्शन का हमें मिनिमम निकालना है. मैं बता देता हूँ कि इसका जो मिनिमाइजर है क्या होगा. इस फंक्शन से हम देख सकते हैं और इसमें देखिए इनिशियल पॉइंट जो लिए हैं -3, 2, ये आपका इनिशियल पॉइंट है x = -3, 2. और स्टॉपिंग क्राइटेरिया का जो वैल्यू है वो ये दिया हुआ है 10^-6. रन करते हैं इसको. तो यहाँ देखिए ये जो आंसर आ रहा है 74 इटरेशन में ये रिजल्ट दे रहा है. यहाँ आपका इनिशियल फंक्शन वैल्यू जो है 4916 है. ये इटरेशन नंबर 1 से स्टार्ट हो रहा है, 1, 2, 3, 4 इस तरह से जा रहे हैं. ये आपका एक्स वेक्टर है. एक्स का इनिशियल वैल्यू के बाद जो है नेक्स्ट इटरेशन में ये रिजल्ट दे रहा है और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो फंक्शन वैल्यू है ये है आपका 6.243. और ये जो नॉर्म ऑफ जो ग्रेडियंट है, नॉर्म ऑफ ग्रेडियंट का ये वैल्यू है. तो ये देखिए ये नीचे जाते जाते ये पूरा कन्वर्ट जीरो में चला जाएगा, 0.029. ओके इतने में कन्वर्ट जाएगा. इसी प्रॉब्लम को भी हम सॉल्व कर सकते हैं. जैसे कि आपका ये प्रॉब्लम है x1 + 2x2 + 2x2 + 4. सपोज दिस इज आवर फंक्शन और इसमें मैं उस फंक्शन को लिखता हूँ, इसको कमेंट में डाल देता हूँ. विल राइट एफएक्स इक्वल्स टू ये आपका x1² है. दिस इज x1² ये आपका x2² है. ये आपका 2x2 है. यह स्टार देना होगा +4 सेमीकोलन दे देंगे. ठीक है ये दिख रहा आपको fx = x1² + x2² + 2x2 + 4. दिस इज अ वेरी सिंपल ऑब्जेक्टिव फंक्शन. First we have to run this code, so there is no error. और यहाँ पे initial objective function जो है इसको comment में कर देते हैं. x = यहाँ हम लोग का initial objective function क्या है, 2, 1 है. तो हम लोग लिखते हैं 2, 1, 2, 1. अब देखते हैं ये solve करता है कि नहीं. We have to run this code. तो देखिए ये फर्स्ट इटरेशन में ये सॉल्व हो गया 0.00 - 1.00. ये आया आपका, वही आया था 0 - 1 ही आया था. देखिए यहाँ 0 - 1 ही आया था, वही रिजल्ट यहाँ भी आया है 0 - 1. कोई और वैल्यू ले लेते हैं जैसे 12 - 3 लेते हैं. इसमें देखते हैं कि कितने नंबर ऑफ इटरेशन में आएगा. यहाँ देखिए ये दो इटरेशन में ये जनरेट कर रहा है 0.001 माइनस
वन दो इटरेशन में ये किया, जब हम इनिशियल पॉइंट जो है वो ऑप्टिमल सॉल्यूशन से दूर लेंगे तो नंबर ऑफ इटरेशन जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। और कोई दूसरा पॉइंट ले लीजिए, -30 ऐसे ले लीजिए, विल चेक वेदर इट इज कन्वर्जिंग और नॉट। ये भी दो इटरेशन में ये रिजल्ट दे दे रहा है। यहाँ तक समझ में आया सबको, आप लोगों को? आर यू गेटिंग और नॉट? यस सर। एनी डाउट? तो अभी तो नहीं है। हाँ बोलिए। हेलो, तो यहाँ देखिए डेल एक्स का वैल्यू जो है 10^-3 लिए, यहाँ जो है वेरिएबल का जो फंक्शन का जो वैल्यू है उसके लिए एफ अल्फा अंडरस्कोर पी आर ई वी इस तरह से एक वेरिएबल लिए, और यहाँ जो है इटरेशन कब तक चलता रहेगा 3000 तक। ओके, मैक्सिमम इटरेशन विल बी 3000। नाउ हियर वी get the gradient of the function, then here we get the descent direction with the help of this statement, then with the help of this statement we will get the value of step length. So how are you computing the step length? We are computing the step length with the help of golden section method. Okay, so we have written the code of golden section method. With the help of golden section method we are computing the value of step length, or this is the stopping criteria that we have used in the if statement, f alpha minus f alpha previous less than epsilon 1 and norm of derived less than epsilon 2. Yahan two condition diye hain, we have put two condition, you can put one condition also, it will work. And for going to next point, how to compute the next point, this statement is responsible. So this is a very simple code. Once you understand the algorithm, you can write the code by your own way also. Or this is not it is not applicable for the MATLAB code only, it will be applicable for any programming language. So I am sending this code also to you. मुझे कोई एक ईमेल आईडी दे दीजिएगा, उसमें मैं सब ये सारा कोड भेज दूंगा, क्योंकि ये पूरी तरह से यहाँ आ नहीं रहा है। ठीक है, और यू कैन कलेक्ट द कोड फ्रॉम द सर आल्सो, नो प्रॉब्लम। सो आई एम नॉट सेंडिंग हियर बिकॉज पार्शियल कोड इज गोइंग, सम कोड्स आर नॉट गोइंग देयर फ्रॉम देयर। एंड आई एम शोइंग द कोड ऑफ गोल्डन सेक्शन मेथड आल्सो, दिस इज द कोड ऑफ गोल्डन सेक्शन मेथड। और ये भी बहुत ही आसान कोड है, मैं इसका भी एल्गोरिदम आपको दिखा देता हूँ कैसे इसको लिखा गया है। ये डिस्क्रिप्शन है गोल्डन सेक्शन सर्च मेथड का, एंड दिस इज अ गोल्डन सेक्शन एल्गोरिदम। वी चूज एनी पॉइंट ए बी विच शुड बी इन आर, एंड वी पुट द वैल्यू ऑफ एप्साइलन, then this is the golden ratio which is represented by R, that is 3 - √5/2. It has been computed through the golden section method, and for finding the value of x1 and x2 we have used these two formula, x1 equals to a plus r into b minus 1 and x2 equals to b minus r into b minus 1. So with the help of x1 and x2 you can get the value of f1 and f2 also. Okay, and then we have to come in for loop,
K2 max ETR, maximum number of iteration. So here we have used the if condition. If F1 is greater than F2, then in this value, the value of A and X1 will be changed. Similarly, the value of X2 and F2 will be changed if F1 is greater than F2. For other case, the value of B and X2 will be changed with the help of statement number 11. And similarly, the value of X1 and F1 will be changed with the from the 12 statement number. And if mod of F1 minus F2 less than epsilon, then we get the answer X1 and F of X1. ये algorithm V को हमने code के रूप में बदल दिया है. Okay? इसी algorithm को code में बदला है हमने. So आप वो algorithm समझ जाएंगे और वही algorithm को इस code में अपने हिसाब से कुछ variable ले लिए हैं और उसी variable में वो सारे value को put करके answer निकाले हैं. तो ये हमारा स्टीपेस्ट डिसेंट मेथड जो है यहाँ खत्म हो गया. आप लोगों का कोई डाउट है तो अभी पूछ सकते हैं, नहीं तो मैं आगे बढ़ूंगा. ओके, थैंक यू फॉर द नाश्ता. Now we will move for the Newton method. ये Newton method है, इसका भी मैं दिखा देता हूँ, कुछ थ्योरी में बता देता हूँ आपको. Okay, this is a Newton method. We know that method of steepest descent uses only the first derivative. Steepest descent method में केवल first derivative ही use होता है. So the use of higher derivatives may result in better performing method than the steepest descent method. Therefore, Newton's method uses first and second derivatives and indeed does perform better than the steepest descent method. ये जो हमारा न्यूटन मेथड है, ये स्टीपेस्ट डिसेंट से अच्छा परफॉर्म करेगा इफ द इनिशियल पॉइंट इज क्लोजर टू द मिनिमाइजर. ये तभी अच्छा परफॉर्म करेगा जब हम लोग का जो इनिशियल पॉइंट है वो मिनिमाइजर के क्लोज रहे. द आइडिया इज दैट फॉर अ गिवन स्टार्टिंग पॉइंट वी कंस्ट्रक्ट अ क्वाड्रेटिक अप्रोक्सीमेशन टू द ऑब्जेक्टिव फंक्शन दैट मैचेस द फर्स्ट एंड सेकेंड डेरिवेटिव वैल्यूज at the given initial point. Then we minimize the approximate function instead of the original objective function. ये सारा मैथमेटिकली इसको इस तरह से सॉल्व किया गया है टेलर सीरीज यूज करके. और इस तरह से बता देता हूँ, जैसे कि f from Rn to R be twice continuously differentiable. We obtain a quadratic approximation of f using the Taylor series extension of f about the initial point x0, neglecting the terms of order 3 and higher. क्योंकि हम लोग न्यूटन्स मेथड में वी यूज ओनली फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव एंड सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव, सो हायर टर्म को हम लोग नेग्लेक्ट करेंगे. सो fx equals to f of x0 plus x minus x0 transpose grad of f of x0 plus 1/2 x minus x0 transpose f of capital F of x0 minus x minus x0. तो ये जो capital F of x0 है ये आपका हेसियन है, और ये जो grad F of x0 है ये आपका ग्रेडियंट है. सो द क्वाड्रेटिक फंक्शन इज, अब इसको क्या है, इस फॉर्म में लिखे qx के, मतलब fx की जगह हम क्या लिख दिए qx.
और सारे चीज को वैसे ही लिख दिए इस तरह से. सो वी नाउ मिनिमाइज क्यू एक्स रेदर देन एफ एक्स. यहाँ लिखे थे वी मिनिमाइज द अप्रोक्सीमेट क्वाड्रेटिक फंक्शन इंस्टेड ऑफ द ओरिजिनल ऑब्जेक्टिव फंक्शन. सो एक अप्रोक्सीमेट फंक्शन ले लिए क्यू एक्स. नाउ अप्लाई द फर्स्ट ऑर्डर नेसेसरी कंडीशन. जो फर्स्ट ऑर्डर नेसेसरी कंडीशन एक थ्योरम है ऑप्टिमाइजेशन में, वो थ्योरम को यहाँ अप्लाई किए. वो थ्योरम में है कि ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स स्टार इक्वल सॉरी ग्रेड ऑफ क्यू ऑफ एक्स इक्वल्स टू जीरो. जब हमारा डिसेंट डायरेक्शन इंटीरियर में रहता है तब ग्रेड ऑफ क्यू ऑफ एक्स इक्वल्स टू जीरो हो जाता है. तो वो ये जो ग्रेड ऑफ क्यू एक्स है यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे. इसका पहले ग्रेड ऑफ क्यू एक्स निकालेंगे. तो ये इस तरह से ये रिजल्ट आया ग्रेड एफ ऑफ एक्स जीरो प्लस कैपिटल एफ ऑफ एक्स जीरो इंटू एक्स माइनस एक्स जीरो. सिंस दिस हेसियन इज ग्रेटर देन जीरो देन क्यू अचीव्स अ मिनिमम पॉइंट एट एक्स जीरो एंड एक्स कैन बी ऑब्टेंड एज. इसको बस और थोड़ा सिंप्लीफाई करके आगे बढ़ाए हैं. ग्रेड एफ ऑफ एक्स जीरो को राइट हैंड साइड लेगी फिर एक्स माइनस एक्स जीरो इक्वल्स टू जो है एफ ऑफ एक्स जीरो को इधर ले आए. इसका इन्वर्स में इस तरह से लिख दिए. तो ये हमारा ये फॉर्मूला क्रिएट हुआ एक्स इक्वल्स टू एक्स जीरो माइनस कैपिटल एफ ऑफ एक्स जीरो इनवर्स ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स जीरो. और इसका जनरल फॉर्म में हम लिखेंगे न्यूटन मेथड फॉर द करंट पॉइंट. यदि जनरल फॉर्म में इसको इक्वेशन को लिखना हो तो इसको हम लिख रहे हैं इस तरह से एक्स के प्लस वन इक्वल्स टू एक्स के माइनस कैपिटल एफ ऑफ एक्स के इनवर्स ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स के. ये जो है आपका इस फॉर्म में हम लिख दिए इसको. ओके इसी फॉर्मूला को हम मैटलैब कोड में अब अप्लाई करेंगे. ये आपका जो है इनवर्स ऑफ हेसियन है. ये आपका जो है ग्रेडियंट ऑफ एफ है. ग्रेडियंट ऑफ ऑब्जेक्टिव फंक्शन है. ये आपका प्रीवियस पॉइंट होगा. ये आपका नेक्स्ट पॉइंट होगा. तो नेक्स्ट पॉइंट जनरेट करने के लिए इस तरह से फॉर्मूला अप्लाई करेंगे. सो दिस इज द न्यूटन मेथड. एक एग्जांपल भी होगा इसमें. वो एग्जांपल भी दिखा देता हूँ. सपोज वी वांट टू मिनिमाइज दिस ऑब्जेक्टिव फंक्शन दैट इज एफ इक्वल्स टू एट एक्स वन स्क्वायर माइनस फोर. Are you hearing me or not? Hello? Yes, sir. Okay. Internet connection है अभी. Okay. Hello? तो ये आपका objective function है 8x1 minus 4x1 x2 plus 5x2 square. ठीक है, हम मान लेते हैं कि हमें हमारे पास initial point दिया गया है x0 equals to 52. Since we are going to solve this problem by hand, therefore we know that this is the initial point. If this problem is to be solved in MATLAB, so we have to guess the initial point. तब हम कोई भी एक initial point को guess करके आगे बढ़ेंगे, क्योंकि वहाँ आसान हो जाएगा. जितना भी number of iteration रहे वो आसानी से solve करके हमें दे देगा. लेकिन यहाँ पर हम वैसे ही point लिए हैं ताकि ये आसानी से solve हो जाए और जल्दी solve हो जाए. तो यहाँ देखिए वी गेट ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स इक्वल्स टू 16x1 माइनस 4x2 अपॉन सॉरी ये दूसरा एलिमेंट है माइनस 4x1 प्लस 10x2 और ग्रेड एफ ऑफ एक्स जीरो हो जाएगा व्हेन वी पुट द वैल्यू ऑफ एक्स जीरो. सो वी गेट दिस वेक्टर 72 जीरो. एंड सिमिलरली वी हैव टू फाइंड द हेसियन ऑफ दिस फंक्शन. सो वी गेट 16 माइनस 4 माइनस 4 10. So we have to find the inverse of this Hessian. So you know the how to find the inverse. So u equals to 1 upon 144 tan 4 416. और हम लोगों का न्यूटन मेथड के लिए क्या फॉर्मूला है? ये फॉर्मूला है हमारा. Already we have derived this formula. X1 equals to x0 minus f capital F of x0 inverse grad of f of x0. और जो ये x0 है ये आपका इनिशियल पॉइंट जो है 52 है. ओके और कैपिटल f x0 इनवर्स का वैल्यू ये ऑलरेडी हमारे पास है. इसको मैंने पुट कर दिया. ग्रेड ऑफ f ऑफ x0 जो है ये आपका 72 जीरो है
इसको यहाँ पुट कर दिए और इसको कंप्यूट करने के बाद जो x1 का वैल्यू आया 0 0, x1 का जो है नेक्स्ट वैल्यू आया वो 0 0 है। ओके सो इस वैल्यू को यदि हम इसमें ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स जीरो में जब पुट करेंगे, एक्स वन का वैल्यू 0 0 है तो देखिए ये ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स है तो यहाँ वैल्यू क्या हो जाएगा, ग्रेड ऑफ एक्स वन का वैल्यू यहाँ पर क्या होगा बताइए। ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स वन का वैल्यू यहाँ क्या होगा, एक्स वन का वैल्यू देखिए यहाँ कितना है, एक्स वन का वैल्यू 0 0 है, 0 0, वो एक्स वन का वैल्यू 0 लिखेंगे, एक्स टू का वैल्यू 0 लिखेंगे, सिमिलरली एक्स वन का वैल्यू 0 लिखेंगे, एक्स टू का वैल्यू 0 लिखेंगे, कितना वैल्यू होगा। हेलो जीरो जीरो ही हो जाएगा। हाँ 0 0 हो जाएगा, जब ग्रेडियंट 0 हो जाएगा तो हम लोग आगे नहीं बढ़ेंगे और हमारा जो मिनिमम पॉइंट है वो एक्स वन इक्वल टू 0 0 आ जाएगा, ठीक 0 ही हो जाएगा। हाँ 0 ही हो जाएगा, यस यस समझ में आया। देखिए नेक्स्ट, ओके ओके, ये नेक्स्ट एक मेथड है, वो मतलब नेक्स्ट फंक्शन है, इसको भी न्यूटन मेथड से मिनिमाइज कर रहे हैं इस तरह से। इसमें क्या है कि क्वाड्रेटिक फंक्शन यदि आपका रहेगा तो आपका एक नंबर एक इटरेशन में ही ये प्रॉब्लम को सॉल्व करके दे देगा, ये एडवांटेजेस है आपका न्यूटन मेथड का। अब न्यूटन मेथड का ये जो कोड है, अब इसको सॉल्व करते हैं, जस्ट वी रन दिस कोड। देखिए यहाँ पे ये आया 0 -1, ये उस फंक्शन का न्यूटन मेथड है, इसका है बता देता हूँ, ये फंक्शन है हमारा f ऑफ x इक्वल्स टू x1 स्क्वायर प्लस 2x2 स्क्वायर प्लस 2x2 प्लस 4, इसका न्यूटन मेथड से हम वी आर गेटिंग दिस रिजल्ट। ये वैल्यू को भी निकाल सकते हैं, 8x1 स्क्वायर माइनस 4x1 x2 प्लस 5x2 स्क्वायर, ओके इसको भी निकाल सकते हैं, इसको लिख सकते हैं fx = 8*x1 square -4*x1*x2 + 5*x2 square सेमीकोलन। यही था हमारा, इसको कमेंट में रखते हैं, fx = 8x1 square - 4x1 x2 + 5x2 square, यही था 8x1 square - 4x1 x2 + 5x2 square, और x0 का वैल्यू 5 2 है, सो यहाँ पे हम न्यूटन मेथड में x का जगह हम 5 2 रखते हैं, x = 5 2 सेमीकोलन, ये आपका हुआ। अब रन करेंगे, देखिए यहाँ पर भी 0 0 में आ रहा है, फंक्शन भी इसका 0 आ जा रहा है, ठीक है, ओके यू ओके
यू टेक एनी वैल्यू, और कोई वैल्यू बताइए एक्स का। जैसे माइनस फाइव ये 20 लिख देते हैं, कुछ भी रख दीजिए, अभी चेक करेंगे। तभी देखिए ये उतने में ही इटरेट कर दे रहा है। क्वाड्रेटिक फंक्शन के लिए एक नंबर इटरेशन में ही ये आउटपुट दिखा देगा आपका, वन इटरेशन में ही, ठीक है। लेकिन ये स्टॉपिंग क्राइटेरिया हम ऐसा दिए हैं इसीलिए दूसरा इटरेशन में यहाँ पे जा रहा है। यदि इसको हाथ से सॉल्व करेंगे तो भी ये पहला इटरेशन में ही सॉल्व दिखाएगा। पहला इटरेशन में ही देखिए ये 0-0 ही आ रहा है, सेकेंड इटरेशन में भी ये 0-0 आ रहा है, ठीक है। तो ये पहला इटरेशन में ही ये रिजल्ट दिखा देता है न्यूटन मेथड, यदि आपका फंक्शन क्वाड्रेटिक रहे, ठीक है। आर यू गेटिंग और नॉट? हेलो, यस सर, आ गए। आप कोड शेयर कर देंगे तो हम लोग फिर अपना प्रैक्टिस कर लेंगे तो अच्छे समझ आएगा। हाँ, तो एक ईमेल आईडी मुझे दे दीजिएगा यहीं पे। यस सर, चैट बॉक्स में हम लोगों ने दिया है, दे दिया। भाई साहब अपना भी ईमेल आईडी दे दिए सर, ऐड करना पड़ेगा ग्रुप में आपको। नहीं, ये ईमेल आईडी को मैं लिख लेता हूँ, इसी में मैं भेज दूंगा आप लोगों को, ठीक है। भाई साहब आप अपना ईमेल आईडी दे दीजिए सर। मेरे में, अच्छा मैं दे दूंगा आपका ईमेल आईडी, ठीक है मैं दे देता हूँ। क्योंकि सर इसको ये ग्रुप है, ग्रुप में ऐड करेंगे तभी से आप भेज सकते हैं। मैं व्हाट्सएप यूज नहीं करता हूँ इसीलिए बोल रहा हूँ, ये मैं जीमेल आईडी दे रहा हूँ। कोई भी एक मेल कर देंगे तो मैं उस कोड भेज दूंगा, फिर आप आपस में शेयर कर लीजिएगा। और यदि अभी करना चाहते हैं तो अभी यहाँ भेज देता हूँ, इफ यू वांट टू यूज एट दिस टाइम, नो प्रॉब्लम। अब इसके बाद है ये आपका कुछ कन्वर्जेंस प्रूफ है न्यूटन मेथड का। इसके बाद है कॉन्जुगेट डायरेक्शन मेथड। सो दिस मेथड इज अ इंटरमीडिएट बिटवीन द स्टीपेस्ट डिसेंट एंड न्यूटन मेथड, एंड दिस मेथड सॉल्व्स क्वाड्रेटिक ऑफ एन वेरिएबल इन एग्जैक्टली एन स्टेप। यदि जो आपका फंक्शन एन वेरिएबल का रहेगा तो वो एन नंबर ऑफ स्टेप्स में ही उसको सॉल्व कर देगा। दिस इज द एडवांटेजेस ऑफ कॉन्जुगेट डायरेक्शन मेथड। और कुछ एडवांटेजेस है, जैसे कि दिस मेथड डज नॉट रिक्वायर हेसियन मैट्रिक्स इवेल्यूशन, इसमें हेसियन की जरूरत नहीं होती है, एंड नो मैट्रिक्स इन्वर्सन एंड नो स्टोरेज ऑफ एन क्रॉस एन मैट्रिक्स आर रिक्वायर्ड। तो जब हेसियन की जरूरत नहीं होगी तो इसके लिए जो मेमोरी रिजर्व रहता था आपका न्यूटन मेथड में, वो आपका मेमोरी रिजर्व नहीं होगा। तो ये भी एक एडवांटेजेस है कॉन्जुगेट डायरेक्शन मेथड यूज करने का। और ये फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन ही यूज होता है इसमें, सेकेंड ऑर्डर कंडीशन यूज नहीं होता है। तो दिस मेथड परफॉर्म्स बेटर देन द मेथड ऑफ स्टीपेस्ट डिसेंट बट नॉट एज वेल एज न्यूटन मेथड। ये जो है स्टीपेस्ट डिसेंट से अच्छा मतलब परफॉर्म करेगा, लेकिन न्यूटन मेथड से अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, क्योंकि न्यूटन मेथड में यदि आपका फंक्शन क्वाड्रेटिक है तो एक नंबर ऑफ स्टेप में ये सॉल्यूशन दे देगा जितना भी नंबर ऑफ वेरिएबल्स का रहे। लेकिन इसमें क्या है कि यदि आपका वेरिएबल्स पांच नंबर ऑफ वेरिएबल्स रहेंगे आपका कोई फंक्शन में, तो वो फाइव नंबर ऑफ इटरेशंस में वो सॉल्व करेगा। सो आई एम गिविंग वन एग्जांपल, जैसे आपका ये एग्जांपल है, फाइंड द मिनिमाइजर ऑफ एफ ऑफ एक्स इक्वल्स टू 1/2x ट्रांसपोज 4 2 2 2x माइनस x ट्रांसपोज, दिस इज अ वेक्टर -1 1, यूजिंग द कॉन्जुगेट डायरेक्शन मेथड विद द इनिशियल पॉइंट x0 इक्वल्स टू 0 0 एंड q कॉन्जुगेट डायरेक्शन d0 1 0 एंड d1 -3/8 और 3/4 है। ये आपका
डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन को हम लोग बोलते हैं कॉन्जुगेट डायरेक्शन। तो इसमें क्या करेंगे, इसमें देखिए पहले हम ग्रेडियंट निकालेंगे। ग्रेडियंट निकालने के लिए यदि आपका फंक्शन क्वाड्रेटिक है तो ये और एक फॉर्मूला होता है ग्रेडियंट निकालने के लिए, क्यू एक्स जीरो माइनस बी। यदि आपका क्वाड्रेटिक फंक्शन है और आपका जो फंक्शन है आपने इस फॉर्म में लिखा है इस तरह से, तो इसमें जो एक्स ट्रांसपोज के बाद ये जो मैट्रिक्स है इसको बोलेंगे कैपिटल क्यू, और इस एक्स ट्रांसपोज के बाद जो ये लिखे हैं माइनस वन इसको बोलेंगे बी। तो वही चीज है क्यू एक्स जीरो माइनस बी। एक्स जीरो जो है आपका जीरो जीरो है, इसी के चलते जब क्यू के साथ एक्स जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जीरो हो जाएगा, तो इट विल गिव यू ओनली माइनस बी। और माइनस बी, बी में क्या है, माइनस वन वन है, सिंस दिस इज माइनस बी इसीलिए वन माइनस वन हो गया। अब क्या करेंगे, अल्फा जीरो निकालेंगे। हाथ से जब सॉल्व करेंगे तो हम अल्फा जीरो का ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। अब जब मैटलब से मैं सॉल्व कर रहा हूँ तब स्टेप लेंथ के लिए आप ये फॉर्मूला भी यूज कर सकते हैं, नहीं तो वो गोल्डन सेक्शन मेथड है, वो फॉर्मूला भी आप अप्लाई करके स्टेप लेंथ का वैल्यू निकाल सकते हैं। सो अल्फा जीरो इक्वल्स टू ये फॉर्मूला है, वी विल पुट ऑल द वैल्यू ऑफ दिस वेक्टर, सो वी विल गेट माइनस वन बाई फोर। इसके बाद क्या करेंगे, हम नेक्स्ट पॉइंट को मूव करेंगे, एक्स वन इक्वल्स टू एक्स जीरो प्लस अल्फा जीरो डी जीरो। सो एक्स जीरो जो है आपका ये जीरो जीरो है, ओके, अल्फा जीरो दिए हैं माइनस वन बाई फोर है, डी जीरो वन जीरो है, इसको कंप्यूट करने के बाद माइनस वन बाई फोर जीरो इस तरह से आया। अब टू फाइंड एक्स टू, एक्स टू का वैल्यू फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, वी नीड फिर से जी वन में जाएंगे। ये आपका एक्स वन का वैल्यू फाइंड कर लिए, अब x1 का जब वैल्यू फाइंड करके हम चेक करेंगे इसका ग्रेड ऑफ f ऑफ x1, जो x1 का जो वैल्यू है इस g1 में पुट करेंगे और देखेंगे कि ये 0-0 आ रहा है कि नहीं। यदि 0-0 नहीं आएगा तो फिर नेक्स्ट इटरेशन में ये चलेंगे। तो ये जो x1 है जिसका वैल्यू माइनस वन बाई फोर जीरो है, वी आर नॉट गेटिंग ग्रेडियंट जीरो थ्रू दिस x1। सो टू फाइंड x2 वी गेट, we need g1 equals to q x1 minus b, q already we know 4222, then after we know the value of x1 here minus 1 by 40 और b का value भी पता है हमें, ये सारा value रख के compute करेंगे, so we get g1 equals to 0 minus 3 by 2। इसके बाद देखिए अल्फा वन जो है वही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ये अल्फा जीरो के लिए ये फॉर्मूला अप्लाई किया, वही सेम फॉर्मूला अल्फा वन के लिए करेंगे और सारा वैल्यू को रखेंगे, सो वी गेट अल्फा वन इक्वल्स टू टू। इसके बाद जब एक्स टू निकालेंगे उसके लिए यूज करेंगे एक्स वन प्लस अल्फा वन डी वन, फिर सारा वैल्यू रखेंगे, सो वी गेट एक्स टू इक्वल्स टू माइनस वन माइनस वन थ्री बाई टू। और जब इस एक्स टू वैल्यू को हम ग्रेडियंट ऑफ एफ में रखेंगे तो डेफिनेटली वी विल गेट ग्रेडियंट एज ए जीरो, ग्रेडियंट का जो वैल्यू होगा वो जीरो हो जाएगा, वो चेक कर सकते हैं यदि इस वैल्यू को हम वहाँ रखेंगे तो। यहाँ देखिए लिख चेक भी किया गया है, जैसे कि एक्स टू का वैल्यू ये माइनस थ्री बाई टू आया यहाँ पे, अब जी इक्वल्स टू होता है क्यू एक्स माइनस बी, लेकिन ये सेकेंड इटरेशन में है इसीलिए लिखे हैं जी टू इक्वल्स टू क्यू एक्स टू माइनस बी। क्यू और बी जो है हमेशा कॉन्स्टेंट ही रहेगा, खाली एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री ये चेंज हो रहा है, तो क्यू का वैल्यू यहाँ रखे एक्स टू का वैल्यू यहाँ रखे, ये जो वैल्यू माइनस वन थ्री बाई टू आया ये वैल्यू रख के कंप्यूट किए तो देखिए जी टू का वैल्यू ये जीरो आ गया, मतलब ग्रेडियंट एट एक्स टू इज जीरो। इससे क्या साबित हुआ, इससे हुआ कि हमारा सेकेंड इटरेशन में ही हमारा मिनिमाइजर आ जा रहा है। और देखिए ये जो फंक्शन है ये आपका दो वेरिएबल का है, ये फंक्शन जो है दो वेरिएबल का है, इसीलिए दो नंबर ऑफ स्टेप में ये सॉल्यूशन दे दे रहा है, दो नंबर ऑफ टू नंबर ऑफ इटरेशन में ये सॉल्यूशन दे दे रहा आपका। इसका डिसएडवांटेजेस ये है कि हमको कॉन्जुगेट डायरेक्शन पहले से पता होना चाहिए, लेकिन यदि हमारे पास कोई एक फंक्शन है
उसका हमें कॉन्जुगेट डायरेक्शन कैसे पता चलेगा? ये तो इट इज वेरी डिफिकल्ट टू नो व्हाट विल बी द डायरेक्शन, मीन्स ये डिसेंट डायरेक्शन इसको बोलते हैं, ये डायरेक्शन हमें पता नहीं है। यदि ये प्रॉब्लम में ऑलरेडी पहले से दिया है तभी हम कॉन्जुगेट डायरेक्शन मेथड को अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन केवल हमें फंक्शन दिया गया है और इनिशियल पॉइंट भी यदि पहले दिया गया है तो भी हम आगे बढ़ नहीं सकते हैं बिकॉज वी डू नॉट नो द कॉन्जुगेट डायरेक्शन। तो दिस इज द डिसएडवांटेज टू यूज कॉन्जुगेट डायरेक्शन एल्गोरिदम। इसका एल्गोरिदम भी मैं दिखा देता हूँ। कॉन्जुगेट ये आपका कॉन्जुगेट डायरेक्शन एल्गोरिदम है। इसमें देखिए एक्स जीरो चूज करेंगे, एप्सिलॉन चूज करेंगे, फिर यहाँ लिखे चूज डी जीरो डी वन, ये अब चूज करना पड़ेगा। इट इज वेरी डिफिकल्ट टू चूज फॉर एनी ऑब्जेक्टिव फंक्शन। फिर के का वैल्यू जीरो लेंगे, के फ्रॉम के टू एन माइनस वन जाएंगे, एन जो है नंबर ऑफ वेरिएबल्स है, फंक्शन में कितने नंबर ऑफ वेरिएबल यूज किया गया है वो लिखा गया है, और इसका ग्रेडियंट यहाँ से कंप्यूट करेंगे। देन आफ्टर वी कंप्यूट द वैल्यू ऑफ अल्फा के, देन वी अपडेट एक्स के प्लस वन, नेक्स्ट वैल्यू नेक्स्ट पॉइंट अपडेट करने के लिए एक्स के प्लस अल्फा के डी के यूज करेंगे, और ये आपका स्टॉपिंग क्राइटेरिया है एफ ऑफ एक्स के प्लस वन माइनस एफ ऑफ एक्स के लेस देन एप्सिलॉन। व्हेन दिस स्टॉपिंग क्राइटेरिया विल सेटिस्फाई देन वी गेट मिनिमाइजर एंड मिनिमम फंक्शन वैल्यू, एंड दोज वैल्यूज आर कॉल्ड द बेस्ट सॉल्यूशन फॉर दैट ऑब्जेक्टिव फंक्शन। सो योर रिमार्क इज गिवन दैट द कॉन्जुगेट डायरेक्शन एल्गोरिदम रिक्वायर्स क्यू कॉन्जुगेट डायरेक्शंस टू मिनिमाइज एनी नॉन लिनियर फंक्शन विच इज वेरी कम्बरसम एंड नॉट वेरी यूजफुल फॉर अ प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू। Therefore, we are not providing the code for this method. So, conjugate direction पता करना very difficult है, इसी के चलते we are not providing the code of conjugate direction method. So, we will move for the conjugate gradient method. आवाज सुनाई दे रही है ना? यस सर। ओके, सो दिस इज द एल्गोरिदम फॉर कॉन्जुगेट ग्रेडियंट मेथड। इसमें क्या करेंगे कि इसमें जरूरत नहीं हमें कॉन्जुगेट डायरेक्शन पहले से पता करने के लिए। इसमें हमारा कोई भी इनिशियल पॉइंट पहले गेस करेंगे, देन वी हैव टू फाइंड द ग्रेडियंट ऑफ द फंक्शन इफ ग्रेडियंट एट पॉइंट एक्स जीरो इज जीरो, देन वी विल स्टॉप, अदरवाइज वी विल गेट द डिसेंट डायरेक्शन। एंड हाउ टू फाइंड द डिसेंट डायरेक्शन? डिसेंट डायरेक्शन विल बी माइनस जी जीरो, देन आफ्टर वी फाइंड अल्फा के, दिस इज द सेम फॉर्मूला, और वी यूज गोल्डन सेक्शन मेथड। देन आफ्टर आफ्टर फाइंडिंग ग्रेडियंट and descent direction and alpha k, we have to find the next point. So we use xk plus 1 equals to xk plus alpha k dk. After that, again, we find the gradient of the function at point xk plus 1. And if gradient at xk plus 1 equals to 0, then we stop. Otherwise, again, we move for the next step, that is beta k. So, beta k equals to gk plus 1 transpose q dk upon dk transpose q dk. और ये जो next descent direction वो है, उसका formula यहाँ बदल जाएगा। इसको बोलते हैं conjugate descent direction, इसको बोला जाता है। ये जो descent direction जो हमारा है, d0 equals to minus 0, इसको बोलते हैं हम लोग ग्रेडियंट डिसेंट डायरेक्शन, जो कि स्टीपेस्ट डिसेंट मेथड से आया है। लेकिन
ये डिसेंट डायरेक्शन जो है आपका कॉन्जुगेट ग्रेडियंट मेथड में यूज हुआ है, देयरफॉर इसको बोलते हैं कॉन्जुगेट ग्रेडियंट डिसेंट मेथड। ओके, तो इन फर्स्ट इटरेशन वी फाइंड द डिसेंट डायरेक्शन विद द हेल्प ऑफ स्टीपेस्ट डिसेंट मेथड, एंड इन द नेक्स्ट इटरेशन वी फाइंड द डिसेंट डायरेक्शन थ्रू द कॉन्जुगेट डिसेंट डायरेक्शन। और फॉर्मूला है ये आपका डी के प्लस वन इक्वल्स टू माइनस जी के प्लस वन प्लस बीटा के डी के, और बीटा के हमारा यहाँ पर दिया गया है, बीटा के का ये वैल्यू होता है जी के प्लस वन ट्रांसपोज क्यू डी के अपॉन डी के ट्रांसपोज क्यू डी के। इस एल्गोरिदम में यदि आप लोगों को कोई डिफिकल्टीज हैं देन यू कैन शेयर विथ मी, आई विल ट्राई टू एक्सप्लोर मोर। प्लीज लेट मी नो वेदर यू हैव एनी डिफिकल्टीज by seeing this algorithm. That is constant for unconstant optimization, दोनों के लिए formula same ही रहेगा? जो आपका देखिए ये जितने सारे method अभी जो बता रहे हम ये आपका unconstant optimization method है, ठीक है? Okay sir. इसके बाद जो हम कॉन्स्टेंट ऑप्टिमाइजेशन मेथड पढ़ेंगे, कॉन्स्टेंट ऑप्टिमाइजेशन मेथड में हम क्या करते हैं कि उसको भी हम पहले एक तरीका होता है जिसके द्वारा हम उसको अनकॉन्स्टेंट ऑप्टिमाइजेशन मेथड में कन्वर्ट कर देते हैं। ओके, और अनकॉन्स्टेंट ऑप्टिमाइजेशन मेथड में जब आपका कन्वर्सन मतलब कन्वर्ट हो जाएगा तब उसमें आप कोई भी मेथड अप्लाई कर सकते हैं, या फिर डिसेंट मेथड अप्लाई करें, या फिर आगे जो पढ़ेंगे क्वासी न्यूटन मेथड उसको अप्लाई कर सकते हैं। इन अनकॉन्स्टेंट ऑप्टिमाइजेशन मेथड वी हैव ओनली दिस क्लासिकल मेथड, और भी जो भी अभी रिसर्च हो रहा है वो सारे एडवांस फॉर्म में जो रिसर्च हो रहे हैं इसी के बेस के ऊपर रिसर्च हो रहा है। I will show you also. So suppose this is an example. अब इसको mute कर दीजिए, mute कर दीजिए. So this is example 2.5 and we will solve this problem with the help of conjugate gradient method. Minimize f of x equals to x1 minus x2 plus 2x1 square plus 2x1 x2 plus x2 square. Using the method of conjugate gradient with x0 equals to 0, 0. So first, same way we go, first we find the gradient of f of x like this, then we find Hessian, इस तरह से Hessian निकालेंगे, gradient निकालेंगे, फिर initial point आपका दिया हुआ है x0 equals to 0, 0, उसका gradient निकालेंगे उस point के ऊपर तो ये value निकलेगा, फिर descent डायरेक्शन निकालेंगे डी जीरो जो कि स्टीपेस्ट डिसेंट मेथड से आया है तो डी जीरो इक्वल्स टू माइनस जी जीरो लिखेंगे इक्वल्स टू जो भी वैल्यू आएगा ये लिख दिए, उसके बाद अल्फा जीरो ये लिखेंगे फॉर्मूला और इससे फिर कंप्यूट करेंगे तो ये जो भी वैल्यू आएगा वन जैसे आया है। इतना आने के बाद इसमें क्या हुआ, हमने अल्फा जीरो का वैल्यू निकाला, डी जीरो का वैल्यू निकाला और जी जीरो निकाले, तो उसी तरह से ये नेक्स्ट पॉइंट के लिए x1 वन इक्वल्स टू एक्स जीरो प्लस अल्फा जीरो डी जीरो, इसमें सारा वैल्यू पुट करेंगे तो नेक्स्ट पॉइंट हम लोग का आएगा। फिर देखिए नेक्स्ट आगे जाएंगे, नेक्स्ट ग्रेडियंट पे जाएंगे, ये g1 निकालेंगे इस तरह से, और देखिए अब जो है बीटा जीरो, बीटा जीरो जो है ये फॉर्मूला अप्लाई किए और इससे हमें जो भी वैल्यू निकला ये वन, और उससे फिर डी वन जो डिसेंट डायरेक्शन है और इसको बोलते हैं कॉन्जुगेट डिसेंट डायरेक्शन, d1 equals to minus g1 plus beta 0 d0, तो beta 0 का वैल्यू ये है, g1 का वैल्यू भी ये है, d0 का वैल्यू भी है, तो इससे हम निकाल दिए ये वैल्यू 0 2, और अल्फा 1 का वैल्यू फिर निकालेंगे, फिर x2 निकालेंगे x1 plus अल्फा 1 d1, तो ये जो है टू नंबर ऑफ वेरिएबल्स का था फंक्शन, सो इट विल गिव द सॉल्यूशन इन टू इटरेशन, और चेक करने के लिए हम बता सकते हैं कि g2 इक्वल्स टू ग्रेड ऑफ f ऑफ x2
जब ग्रेड ऑफ एफ ऑफ एक्स टू का वैल्यू जब पुट कर देंगे तो ये 0-0 आ जाएगा, दस वी गेट एक्स टू इक्वल्स टू एक्स स्टार इक्वल्स टू माइनस 3/2। मतलब जो नेक्स्ट पॉइंट हमारा एक्स टू निकाले इस पॉइंट पे उसका ग्रेडियंट, फंक्शन का जो ग्रेडियंट है वो 0 आ रहा है, तो हमें पता चल जा रहा है कि जो हमारा एक्स टू है वो मिनिमाइजर है। वेरी सिंपल। और इसमें ये भी देखिए, इसमें मैं और एक चीज बताता हूँ। ओके, इसको थोड़ा देर के बाद बताता हूँ, अभी मैं कोड दिखा देता हूँ आपको। ये आपका कॉन्जुगेट ग्रेडियंट मेथड है। यहाँ वही जो एक्स का वैल्यू -3/2 लिए हैं, एप्सिलॉन 10^-7, एप्सिलॉन 2 10^-7 ऐसे लिए हैं, डेल एक्स का कुछ वैल्यू लिए हैं, नंबर ऑफ इटरेशन या 300 तक मैक्सिमम नंबर ऑफ इटरेशन है यहाँ पे दिखाया गया है। इससे हम लोग वी आर फाइंडिंग द ग्रेडियंट ऑफ द फंक्शन, इससे हम लोग पता कर रहे हैं डिसेंट डायरेक्शन, ठीक है। इससे क्या पता कर रहे हैं, इससे हमें पता कर रहे हैं हम अल्फा का वैल्यू निकाल रहे हैं, फिर यहाँ चेक कर रहे हैं यदि इस पॉइंट पे करंट पॉइंट पे हमारा ग्रेडियंट 0 हो जाएगा तो ब्रेक कर जाएंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे, यदि 0 नहीं हो रहा तो फिर नया पॉइंट निकालेंगे। नया पॉइंट निकालने के लिए x इक्वल्स टू एक्स प्लस वही जो लिखते हैं एक्स के प्लस 1 इक्वल्स टू एक्स के प्लस अल्फा डी के, ये नहीं लिखे। उसके बाद उसका फंक्शन वैल्यू क्या होगा वो लिख दिया यहाँ पे, और इसके बाद फिर यहाँ पर फिर नेक्स्ट पॉइंट के लिए ग्रेडियंट निकालेंगे, फिर जो डिसेंट डायरेक्शन, अब नेक्स्ट इटरेशन के लिए जो डिसेंट डायरेक्शन है वो इसके थ्रू निकलेगा, और ये प्रोसेस इस तरह से चलता रहेगा। I will show the result also. ये देखिए आपका 300 iteration में ये 0-0 दिखा रहा है, 300 iteration में। देखिए 300 iteration में ये रिजल्ट दिखा रहा है। कुछ फंक्शन के लिए बेस्ट है, कुछ फंक्शन के लिए बेस्ट नहीं होता है। यहाँ पे इसको मैं कमेंट में रखता हूँ और एक दूसरे फंक्शन को लेते हैं, जैसे ये फंक्शन है रोजनब्रोक फंक्शन। ओके, इसका कैरेक्टरिस्टिक्स मैं बता देता हूँ। इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है okay, this is the graphical representation of Rosenbrock function, and Rosenbrock function also refers to as Bayley or banana function, is a popular test problem for gradient based optimization algorithm, and function is unimodal, global minimum lies in a narrow, iska global minimum jo hai ये आपका ग्लोबल मिनिमम जो है इसका 1-1 होता है, और इसका जो फंक्शन वैल्यू हो 0 होता है, ठीक है। इट इज अ वेरी पॉपुलर रोजनब्रोक फंक्शन, 1966 एंड स्टिल पीपल्स आर यूजिंग दिस फंक्शन फॉर देयर रिसर्च पर्पस। इन माय पेपर आल्सो आई हैव यूज्ड दिस फंक्शन टू शो दैट आवर मेथड इज बेटर देन द एग्जिस्टिंग मेथड। So this is a very popular, this is a very popular function. So इसका जो global minima है वो आपका 1-1 होगा। मान लीजिए 2 variable का है तो 1-1 होगा, और इस पर जो f of x star होगा वो 0 होगा। 1-1 put कर देंगे तो function value जो है वो 0 देगा। So ये आपका Rosenbrock function है, and this function is of 2 variables. तो इसको मैं सॉल्व करके आपको दिखाता हूँ।
300 में भी ये देखिए 0.135 एंड माइनस 0.055 आ रहा है यहाँ, जबकि 1 बनाना चाहिए। इसका इटरेशन मैं बढ़ा देता हूँ, 3000 कर देता हूँ। तो ये जो आ रहा 0.884 0.781 ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू दे रहा 1 1। यदि मैं जैसे 1 × 10⁻⁷ है इसको 9 कर देता हूँ, स्टॉपिंग क्राइटेरिया जो है वो और क्लोज टू 0 करता हूँ, तब देखते हैं इसका रिजल्ट क्या आता है। अभी भी ये नहीं आ रहा है, इसको मैं आई एम टेकिंग क्लोज टू 1 1। सपोज मैं लेता हूँ 0.7 और ये होगा 0.9। ये जो अप्रोक्सीमेट जो रिजल्ट आ रहा है 1.5 2.438। सिंस रोजनब्रोक फंक्शन इज अ डिफिकल्ट प्रॉब्लम टू सॉल्व एंड वी हैव यूज्ड द गोल्डन सेक्शन मेथड टू फाइंड द स्टेप लेंथ। और जो गोल्डन सेक्शन मेथड है ये एक एग्जैक्ट लाइन सर्च मेथड है। तो जो बहुत सारे फंक्शन जो होते हैं वो लाइन सर्च मेथड एग्जैक्ट लाइन सर्च मेथड से उसको हम सॉल्व नहीं कर पाते हैं, तो उसके लिए हम इन एग्जैक्ट लाइन सर्च मेथड यूज़ करते हैं। और इन एग्जैक्ट लाइन सर्च मेथड के जरिए हम स्टेप लेंथ अल्फा निकालते हैं, और उसके लिए भी बहुत सारा मेथड है, जैसे कि उल्फे कंडीशन मेथड होता है, एक स्ट्रॉन्ग उल्फे कंडीशन होता है, एक वीक उल्फे कंडीशन होता है। इस तरह के बहुत सारे मेथड हैं जो कि कॉम्प्लिकेटेड और कॉम्प्लेक्स फंक्शन को सॉल्व करने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन हमारा जो स्टडी पर्पस है वो बस क्वाड्रेटिक फंक्शन के लिए है। तो इसीलिए ये जो प्रॉब्लम जो रोजनब्रोक फंक्शन है इस पर ये रिजल्ट नहीं दे रहा। यदि हम स्टेप लेंथ यदि इन एग्जैक्ट लाइन सर्च मेथड वहाँ यूज़ करें तो वी कैन गेट द आंसर ऑफ रोजनब्रोक फंक्शन। अभी मैं ये क्वाड्रेटिक फंक्शन को यूज़ करता हूँ। देखिए ये क्वाड्रेटिक फंक्शन है fx=x1² + x2² + 2x2+4। इसको मैं रन करता हूँ। रिजल्ट 0 - 1। इसका फंक्शन वैल्यू जो है ये 3 है और ग्रेडियंट जो है 0 है। देखिए 0 - 1 आ रहा था उस फंक्शन के लिए, दिखा देता हूँ यहाँ पे मैं आपको। आई एम giving this function fx=x1² + x2² + 2x2+4। ये फंक्शन है हमारा, और ये मैं यहाँ दिखा देता हूँ कौन सा फंक्शन है। ये ये x1² + 2x2 स्टीपेस्ट डिसेंट मेथड में था। ये आपका है x1² + x2² + 2x2+4, ठीक है। और इसका जो था 0 - 1 पे आ रहा था मिनिमाइजर, यहाँ भी देखिए
ये आपका फंक्शन है x1 square plus x2 square 2x2 plus x4, ठीक है। और इसको कॉन्जुगेट मेथड से इसको सॉल्व किए हम, तो यहाँ देखिए 0 माइनस 1 आ रहा है। उसी तरह से इस फंक्शन को भी सॉल्व करेंगे। बेसिकली ये जो अभी आपको कोड हम दे रहे हैं, ये सारा कोड जो है बेस्ट है, सूटेबल है केवल क्वाड्रेटिक फंक्शन के लिए। नॉन क्वाड्रेटिक फंक्शन के लिए ये कोड सूटेबल नहीं है। ये कभी प्रॉब्लम दिखा भी सकता है, रिजल्ट दिखा भी सकता है, कभी नहीं भी दिखा सकता है। इट इज नॉट वेरी सूटेबल। अब इसको करके दिखाते हैं। एफ एक्स एट एक्स वन स्क्वायर माइनस फोर एक्स वन इंटू एक्स टू प्लस फाइव एक्स टू स्क्वायर। सो इसको करके दिखाते हैं यहाँ पे। देखिए ये जीरो जीरो आया, लेकिन ये 3000 इटरेशन तक चला गया है। न्यूटन मेथड में क्या था, एक इटरेशन में ये रिजल्ट दे रहा था, लेकिन ये बहुत ज़्यादा मतलब इटरेट कर रहा, बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है रिजल्ट को दिखाने में। तो कुछ फंक्शन के लिए कुछ मेथड बेस्ट है, कुछ फंक्शन के लिए कुछ मेथड बेस्ट नहीं है। तो दिस इज द मैटर ऑफ रिसर्च एक्चुअली, इसी पे लोग रिसर्च अभी भी कर रहे हैं। यदि हम इस फंक्शन को फिर से रन कराते हैं, रोजनबर्ग फंक्शन को, ये आपका रोजनबर्ग फंक्शन है, और जो इनिशियल वैल्यू है, सपोज मैं 1 1 ही ले रहा हूँ क्योंकि इसका ऑप्टिमल सॉल्यूशन 1 1 ही है, इसको लेके चेक करता हूँ ये कन्वर्ज कर रहा कि नहीं। देखिए 1 1 के लिए भी ये कन्वर्ज नहीं कर रहा, सो इट इज नॉट वेरी सूटेबल फॉर नॉन क्वाड्रेटिक फंक्शन। नॉन क्वाड्रेटिक फंक्शन के लिए ये मेथड जो है सूटेबल नहीं है। फिर इसके लिए हाई लेवल मेथड यूज करते हैं, ताकि तब रोजनबर्ग फंक्शन जो है वो सॉल्व हो जाए। लेकिन आप लोगों के कोर्स में केवल क्वाड्रेटिक फंक्शन को मिनिमाइज करना है, सो आप लोग इसको यूज कर सकते हैं। इफ एनीवन इंटरेस्टेड देन आई कैन सो आई हैव आल्सो सम एडवांस लेवल ऑफ कोड टू मिनिमाइज दिस फंक्शन आल्सो। दिखा देता हूँ अभी, ये मेरे रिसर्च पर्पस के लिए ये मैं कोड डेवलप किया हूँ। ये जैसे कोड है एक, ये बहुत इट इज अ वेरी लेंथी कोड एक्चुअली। इट इज अ कोड ऑफ कंसिस्टिंग ऑफ 1416 स्टेटमेंट्स, 1000 से ऊपर का स्टेटमेंट है। और इसमें जो है बहुत बड़े बड़े और कॉम्प्लेक्स जो है फंक्शन को हम लोग इससे सॉल्व करते हैं। ये आप लोगों के लिए अभी यूज़ के लिए नहीं है, लेकिन फिर भी मैं दिखा देता हूँ इसको। इसमें आप थाउजेंड्स लैक ऑफ वेरिएबल्स को सॉल्व कर सकते हैं, 1.5 लाख का वेरिएबल को सॉल्व कर सकते हैं।
It is now running. It is taking some time because my means operating system is very slow. So we get one window screen here. Okay, see here. So just this is a Rosenbrock function, okay, and here starting point is given minus 2, 1, minus, are you seeing this? Sabko dikh rahe hai na? Aap dekh rahe hai? Yes? Okay, so ek Rosenbrock function liye, yahan dekhiye starting point jo hai, माइनस 1.2.1 माइनस 1.2.1 इस तरह से जा रहा है, ठीक है। और वेरिएबल्स जो है इसका 100 वेरिएबल्स है, ओके। और देखिए ये कॉन्जुगेट ग्रेडियंट मेथड में यूज कर रहा हूँ। कॉन्जुगेट ग्रेडियंट में उसके अंदर भी बहुत सारा मेथड रहता है बीटा के को कंप्यूट करने के लिए, जैसे डाइवान होता है, फ्लेचर रिव्यूज होता है, हेस्टन स्टेपिल होता है, पोलक रिव्यू होता है, ये सब मैथमेटिशियन के नाम है। इन्होंने अपना बीटा के का फॉर्मूला निकाला और उनके आधार पे इनका नाम आ गया इस तरह से। 1617 में इन सारी चीज़ों का आविष्कार हुआ है, 1617 सेंचुरी में। तो वो जो हमने आपको कोड दिखाया उसमें फ्लेचर रिवीज मेथड यूज हुआ है। फ्लेचर और रिवीज ये दो अलग अलग साइंटिस्ट थे। और लाइन सर्च में ये देखिए, मैंने बताया था आपको वेलफेयर कंडीशन यूज होता है, आर्मिजो यूज होता है, बैक ट्रैकिंग होता है, ठीक है, फिक्स स्टेप साइज होता है, गोल्डस्टीन होता है, नॉन मोनोटोन होता है, स्ट्रॉन्ग वेलफेयर होते हैं, बहुत सारे मेथड है। इनमें से ये सारे मेथड जो है रिस्पॉन्सिबल होंगे कितने नंबर ऑफ इटरेशन में आपका प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। जैसे मैं ये क्लासिकल मेथड एक यूज करता हूँ आर्मिजो वेलफेयर कंडीशन, और इसके बाद वी वांट टू फाइंड द मिनिमम ऑफ दिस रोजेनब्रॉक फंक्शन। तो यहाँ फाइंड मिनिमम लिखेंगे, देखिए यहाँ रिजल्ट आएगा कुछ समय के बाद। सो देखिए जो एक्स मीन का जो वैल्यू है, जो मिनिमम है, 1 1 है कि नहीं? 1 1 दिख रहा है। ये 1 1 कितने बार रिपीट हो रहा है? 100 टाइम्स हो रहा है, क्योंकि हमारा जो वेरिएबल्स है वो 100 वेरिएबल्स है, 100 वेरिएबल्स है, इसीलिए 1 1 1 जो है 100 टाइम्स रिपीट हो रहा है। उसके बाद जो उस एक्स वैल्यू को फंक्शन में पुट करेंगे तो देखिए यहाँ पर जो वैल्यू आ रहा है उसका वैल्यू 0 आ रहा है। मैटलैब में क्या होता है कि अप्रोक्सीमेट वैल्यू दिखाते हैं, 0 पूरा वैल्यू नहीं दिखाएंगे, एक्यूरेट वैल्यू। तो ये दिखा रहा 5.7 × 10⁻¹¹। तो इसको हम समझ लेंगे कि ये 0 ही है। सीपीयू टाइम देखिए बता रहा 4.3, कितने नंबर ऑफ टाइम फंक्शन का इवोल्यूशन हुआ है, फंक्शन इवेलुएट हुआ है, ये 14,939 टाइम्स हुआ है, ठीक है। इसका ग्रेडियंट कितने बार इसको हम कॉल किए, ग्रेडियंट कितने बार इवेलुएट हो रहा है, 10,000 टाइम्स ये इवेलुएट हुआ है, ठीक है। देखिए हम इसको बढ़ा देते हैं, कितना किए, 10,000 वेरिएबल्स का कर दिए। इसको भी सॉल्व करके दिखा देगा, सी हाउ पावरफुल दिस कोड, इट इज अ वेरी पावरफुल कोड एक्चुअली। सर लाइन सर्च वाले में वोल्फे मेथड से सॉल्व करके दिखाएंगे? हाँ, वोल्फे लाइन सर्च में इसको रुकिए, कंप्यूट हो रहा है, इसको होने दीजिए, उसके बाद दिखा दूंगा। वोल्फे जो है वो ज्यादा मतलब अच्छा माना जाता है आर्मिजो से। आर्मिजो कंडीशन में क्या होता है कि इसमें एक कंडीशन यूज होता है, और उल्फे कंडीशन जो है उसमें दो कंडीशन यूज होता है। और उल्फे भी जो है वे दो पार्ट्स में डिवाइड है, एक होते हैं स्ट्रॉन्ग उल्फे कंडीशन और एक होता है वीक उल्फे कंडीशन भी बोलते हैं, नहीं तो उल्फे कंडीशन भी बोलते हैं इस तरह से। तो ये देखिए कैलकुलेट हो रहा है, 10,000 वेरिएबल से काफ़ी बड़ा है, और मैटलैब मेरा बहुत स्लो है इसीलिए
थोड़ा कंप्यूट होने में समय लग रहा है, आप लोगों का जो कंप्यूटर है वो बहुत ही फास्ट होगा तो वहाँ पर ये बहुत जल्दी ये रिजल्ट दे देगा। तो सर ये कोड शेयर करेंगे ये वाला भी हम लोग को ट्रोजन ब्रॉक को? ये कोड जो है आपके काम का नहीं है, ये रिसर्च पर्पस के लिए है, तो आई विल नॉट शेयर दिस कोड। ओके एंड इट इज नॉट यूजफुल फॉर योर एग्जामिनेशन आल्सो। आप रिसर्च में आएंगे तब मैं आपको शेयर कर दूंगा ये कोड, ठीक है? ओके सर। आंसर वो तो आप पीडीएफ शेयर कर दें जिसमें एल्गोरिथम सारे दिखा रहे थे मेथड्स के। We have my supervisor sir and I have written a book all, and the algorithm is given in that book. So I will share that book, okay? Okay. हाँ यहाँ देखिए उल्फे कंडीशन बोल रहे थे ना, ये उल्फे कंडीशन है। Yes. ये स्ट्रॉन्ग उल्फे है, स्ट्रॉन्ग उल्फे में ये वेरिएबल को कम कर देते हैं, 100 कर देते हैं। So यहाँ 13 number of iteration में ये देखिए result दे दिया है। और यदि इसको आर्मीजो उल्फे में जा रहे थे तो कितने नंबर ऑफ इटरेशन में दे रहा था? 61 इटरेशन में। सो इट इज बेस्ट, ये बेस्ट है। और हाँ फिर उल्फे कंडीशन में देखिए कितने में दे रहा है, ये 39 इटरेशन में दे रहा है। ठीक है, बैक ट्रैकिंग में देखते हैं। बाप रे, बैक ट्रैकिंग में देखिए इतना नंबर ऑफ इटरेशन ने ले लिया, 9999। ठीक है, इट इज मींस व्हेन यू विल कम टू रिसर्च देन यू विल अंडरस्टैंड दिस थिंग। तो आज इतने ही रहने देते हैं, आई विल शेयर द कोड। ओके ओके सर। एंड ईमेल आईडी आपने भेजा होगा चैट में? यस सर। एक ईमेल आईडी मैं ले लेता हूँ। ये रोशना अग्रवाल, यस सर, उसी पर शेयर कर दीजिए सबको मिल जाएगा। ये मैं ले लेता हूँ। ओके मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है सर। थैंक यू सर।